हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका मेरे न्यू चैनल लर्न अबाउट मेडिसिन 2 में। तो आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ नेबुलाइज़र। ये छोटा सा नेबुलाइज़र है, स्टीम देने वाला, जो बच्चों को दे सकते हैं, जो जिनकी छाती में कफ हो और खांसी हो, कफ जमा हो जिनके, आप उनको दे सकते हैं। ये वीडियो में मैंने आपको दिखाई थी बड़ी वाली मशीन नेबुलाइज़र, और जो स्टीम लेने वाली होती है, और ये मशीन है छोटी, चार्जर भी होती है। ये छोटे बच्चों को स्टीम में ये काम आती है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ स्टार्ट करके। उससे पहले लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, ताकि नई नई वीडियो आपके सामने आती रहे। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ वीडियो। सबसे पहले ये इसके अंदर ये मैं निकाल देता हूँ पहले। ये देखिए, ये मशीन है, ठीक है। अब इसमें अपने थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं। इसके अंदर आप बॉडीकोट, आस्थालीन, वाइल वगैरह आप डाल सकते हैं। ये मैंने पानी डाल लिया इसके अंदर, और इसको अपने यहाँ से उठा के कस लेना है इसको। ये देखिए स्टार्ट हो गई है पहले। ये देखिए, ये इसके अंदर से स्टीम देना स्टार्ट हो गई है। ये बंद हो गई है ऑटोमेटिकली है। ये मैंने फ़िलहाल पानी डाल के आपको डेमो दिया है, और आप इसके अंदर आस्थालीन बॉडीकोट डाल सकते हैं। छोटे बच्चे को घर पे आप स्टीम दे सकते हैं। ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगी, मेडिकल स्टोर से नहीं मिलेगी। तो छोटी सी मशीन है। अब वो बड़ी वाली अगर नहीं लाना चाहते तो आप छोटी सी ला सकते हैं और बच्चे को दे सकते हैं कभी भी। तो ये देखिए, स्टार्ट करके दिखाता हूँ दोबारा। ये देखिए, छोटी सी मशीन है। लाइट भी इसके अंदर चल रही है, और ये चार्जिंग है यहाँ नीचे। तो ये देखिए, मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। ये चार्जिंग है, या आप इसमें यहाँ से ऐसे करके ऐसे लगा सकते हैं। ये लाइट चिपकने लग गई है इसके अंदर। ये देखिए, अब ये चार्जिंग हो रहा है।